अस्सलाम वालेकुम। आज की जो वीडियो आपने देखी है ब्यूटी ऑफ नेचर, ये एडिट की सिकंदर भाई ने। वो पहले मैं एडिट करता था वीडियोस और हमने काफ़ी सीन्स लिए थे ब्यूटी के और उसको फिर एडिट किया। पहली एडिटिंग है, पहली वीडियो जो एडिट किया सिकंदर भाई ने, मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी। अगर आपको अच्छी लगी है तो आप लाइक करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। और हमें इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे और ट्विटर पे फॉलो कर लीजिएगा। विल योर वाइब्स। मिल जाए भाई। अल्लाह अल्लाह हाफिज़।